जुकाम होते ही हमारी नाक अचानक से मशीन गन क्यों बन जाती है? छींक छींक कर ऐसा लगता है कि फेफड़े नाक से ही बाहर आ जाएंगे। देखो, जब तुम्हें सर्दी होती है तो राइनो वायरस नाम का एक चोमू तुम्हारी नाक के अंदर घुसकर अपनी पार्टी शुरू कर देता है। इस चोमू वायरस को भगाने के लिए तुम्हारी बॉडी गजब का बलगम तैयार करती है। अरे वही बलगम जो बचपन में तुम्हारा चमन दोस्त खांसते खांसते अपनी ही आस्तीन से पहुंच लेता था। अब इस चमचमाते हुए पीले कचरे और वायरस से नाक में भयंकर खुजली होती है। तब तुम्हारा दिमाग तुरंत फेफड़ों को ऑर्डर देता है, अबे जल्दी से फुल प्रेशर में हवा फेंक और इस वायरस को मार मार उसका खोपड़ी तोड़ साले का मार। और फिर लगभग 160 किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से एक जोरदार छींक बाहर आती है और ये चोमू वायरस बाहर।